हेलो दोस्तों, आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो शानदार टेक्निकल्स चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ साथ बेल आइकन को दबा के शानदार टेक्निकल्स के सारे अपडेट्स पाइए। दोस्तों, अक्सर काफ़ी सारे लोग आपके वायर्ड स्पीकर्स को वायरलेस स्पीकर्स कैसा बनाना सोचते रहते हैं। तो आज उसी के वास्ते मैं आपके सामने वीडियो लेके आया हूँ। आप ये प्रोसेस को देखकर आपके वायर्ड स्पीकर्स को वायरलेस स्पीकर्स बना सकते हैं। इसके लिए आपको बहुत खर्चा करना नहीं पड़ेगा। 300-400 रुपये खर्चा करें तो आपके वायर्ड स्पीकर वायरलेस स्पीकर हो जाएंगे। तो वीडियो को शुरू कर देंगे। वीडियो को शुरू करने से पहले आपको मैं मेरा इन्फॉर्मेशन बताना चाहूँगा। हे दोस्तों, मेरा नाम है गौस और आप देख रहे हैं इंडिया का हिंदी टेक यूट्यूब चैनल शानदार टेक्निकल्स। तो बिना समय गवाए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, ये प्रोसेस आप में काफ़ी सारे लोगों को पता है और थोड़े लोगों को पता भी नहीं है। आपके वायर्ड स्पीकर को वायरलेस करने के लिए आपको कुछ भी ज़्यादा आइटम ज़रूरी नहीं है। सिर्फ ये छोटा आइटम बस। ये क्या है बोले तो ये एक ब्लूटूथ ट्रांसमीटर है। ये ब्लूटूथ के द्वारा आपके फ़ोन को कनेक्ट होगा और दिख रहा ना इधर 3.5 जैक। इससे ये आउटपुट देके आपको स्पीकर्स को वायरलेस बना देगा। आप चाहे तो इसको निकाल भी सकते हैं। इस 3.5 जैक में आपको आपका स्पीकर का ऑडियो जैक लगाना पड़ेगा, बस हो जाएगा। ये रिसीवर आपको मार्केट में और चीप में मिल जाएगा, लेकिन उसमें इनबिल्ट बैटरी नहीं रहती है। इसमें इनबिल्ट बैटरी के साथ आता है। ये बैटरी 3 to 4 आवर्स तक चल सकती है और फिर आप इसको USB से चार्ज कर सकते हैं। USB केबल भी इसके साथ मिलेगा आपको और एक पिन भी मिलेगा। ये बजट में काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो फटाफट आपको मैं मेरे वायर्ड स्पीकर्स को वायरलेस करके दिखाऊंगा, तो देख लेंगे। Close till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase. देख सकते हैं दोस्तों, इसे कनेक्ट करके ही मैं आगे रोक ले गया हूँ। Through the wastelands, through the highways, and इसी तरह आप इसको आपके कार में भी कनेक्ट कर सकते हैं। कुछ भी नहीं है, ये पिन इसमें लगा के और ये पिन को आप डायरेक्टली आपके कार के प्लेयर में एक्सपोर्ट में कनेक्ट कर देना है। बस ये प्ले हो जाता है। आप इसको इसमें चार्जिंग हो गया तो आप इसको डायरेक्टली क्लिक करके भी चार्ज कर सकते हैं और क्लिक करके भी प्ले कर सकते हैं कार में। तो ये काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। मैं आपको इसको हाईली रिकमेंड करूँगा। आप खरीदना चाहें तो इसके डिस्क्रिप्शन लिंक दे दिया हूँ, वहाँ जाकर आप खरीद सकते हैं। और आपको कार का सामान भी दिखा दूँगा, एक बार देख लो। hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. तो दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। मैं उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया ही होगा। ये वीडियो पसंद आया तो जरूर इस वीडियो को लाइक करिए और इस वीडियो को आपके दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। आप अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आप पहले बार हमारे वीडियो को देख रहे तो हमारे चैनल जाके दूसरे चेक कर लीजिए। इधर क्लिक करके आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और इधर क्लिक करके हमारे दूसरे वीडियो से देख सकते हैं।
आप चाहे तो मुझे सोशल मीडिया फॉलो कर सकते हैं, फॉलो कर दीजिए, क्योंकि आपको उधर भी काफ़ी ज़्यादा अपडेट मिल जाएंगे। मेरे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम के आईडी सभी नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया हूँ, वहाँ जाकर आप मुझे हर सोशल मीडिया फॉलो कर सकते हैं। तो फिर मिलेंगे अगली वीडियो में इस जगह। बोलते रहे जय हिंद, वंदे मातरम और खुदा हाफिज़।